हेलो दोस्तों, कैसे हैं। आज की जो वीडियो है वो है खांसी के लिए। ठीक है, मैं आज एक तरीका बताने वाला हूँ आपको, और उससे आपकी जो खांसी है, किसी भी तरह की खांसी है आपकी, चाहे काली खांसी है, चाहे गोरी खांसी है, चाहे किसी भी तरह की खांसी है, उसको आप आराम से 1 सेकंड में, 1 मिनट में दूर कर सकते हैं उसको अप्लाई करके। और दिस इज़ माई गारंटी। ओके, अगर आपको अप्लाई करना है तो इस वीडियो को इसको पूरा देखो। स्मॉल सा तरीका है, कुछ नहीं करना उसमें। ठीक है, और 100% ये तरीका काम करेगा। ये तरीका मैंने अपने खुद पे अप्लाई किया हुआ है। मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है खांसी की, तो उसके लिए मैं आज तक कभी डॉक्टर के पास नहीं गया हूँ कभी खांसी की, क्योंकि वो तरीका मैं हमेशा अप्लाई करता हूँ। सो वो तरीका आप अप्लाई कर सकते हैं आराम से, और कुछ नहीं करना है आपको। स्टार्ट करते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले एक प्याज लेना है। ओके, प्याज ले लिया, एक छलनी की, ठीक है, इसे छिलते हैं, एक चाकू की, एंड देन शहद। ठीक है, 2 चम्मच जो 2 ढक्कन शहद। ठीक है, और करना क्या है, आपको कुछ करना नहीं है। जो प्याज है, प्याज को लेके, प्याज को सबसे पहले काट लेना है। ऊपर से छिक्कल, पूरा छिक्कल निकालने के बाद, प्याज का छिक्कल निकालने के बाद लाइक दिस, इसका पूरा छिक्कल निकाल दिया आपने ऐसे, राइट। इस तरह से छिक्कल निकालने के बाद, पूरा छिक्कल निकाल दिया आपने बाहर का, जो खराब छिक्कल होता है। उसको निकालने के बाद आपको क्या करना है, पूरे प्याज को, जितना प्याज है आपका, उसका पूरा रस निकाल देना है इससे छिलके, राइट। इससे छिलके पूरा रस निकाल देना है आपको। और उससे छिलने के बाद जितना रस निकलेगा, निकलने के बाद उस रस को क्या करना है आपने, एक कटोरी में लेके, या फ्राई पैन में ले सकते हैं आप उसको, और उसको गर्म करिए 5-10 मिनट के लिए, हल्की आंच में गर्म करिए। ठीक है, जब तक आपको लगे कि मतलब ये थोड़ा बहुत गर्म हो गया है। ओके, थोड़ा सा गर्म करना है, और गर्म करने के बाद उसको बाहर निकालना है। बाहर निकालने के बाद आपको उसमें शहद मिला देना है, 2 ढक्कन। ठीक है, 2 ढक्कन शहद मिलाना है, और उसको मिला के दोनों को मिला देना है। पानी उसका, जो प्याज का पानी जितना निकला है, और शहद, ठीक है। और उसको मिलाने के बाद, पूरा मिलाने के बाद उसको पी जाओ। और दिस इज़ माई गारंटी, 100% ये तरीका काम करेगा। और जिसको समझ में नहीं आया वो कमेंट कर सकता है नीचे, मैं उसको बताऊंगा उसकी लैंग्वेज में। ओके, बाय।